अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये मेरे पास ना एलजी की डिश वाशर आई है। इस पे ये देखें एचई का एरर आ रहा है। एचई का एरर का एरर ये देखें, ये इसने तो धो के एचई का एरर आ गया, इसलिए ये अंदर पानी भी है, ये खड़ी हो गई है। अभी इसको करते हैं, पानी बंद करें, ये पार्ट निकालते हैं और आप लोगों से अगर नेक्स्ट वीडियो में पार्ट शेयर करेंगे, क्योंकि मैं लंबी वीडियो नहीं बना सकता। ये पार्ट निकाल के आप लोगों से पार्ट भी शेयर करूँगा। ये मैंने एक दफ़ा चलाई है कि पानी ये निकालता हुआ है और बाकी बन रही है। हीटर कह रहे हैं एचई हीटर।